मैं पिछे जिहड़े सारे बच्चे आ बीबियां भरा आ मैं बेनती करदा तुसीं पंडाल च आ जाओ आपां दो विचारां करनियां उस तों बाद साडा अगला भी प्रोग्राम आ ते आ दूसरा आया पहला कपूथले सी ते हुण असीं तीसरा आदमपुर पहुंचना है राती असीं घर 4 बजे आए हां बला चौर प्रोग्राम सी राती गोल्डी मलक जी दे नाल सी हां जी जेड़ा अपने बाप नूं भुल जावे जेड़ा अपने बाप नूं भुल जावे उहदा नां भी जग ते हो नहीं सकदा जेड़ा सोचां दे विच नीवां आ उह कदे उचाइयां छो नहीं सकदा बाकी जय भीम जय भारत नमो बधावे जय जगत गुरु रविदास महाराज जी की जय भीम जय भीम बाबा साहब तुहाडी सोच ते गुरु रविदास महाराज तुहाडी सोच ते बहुत वधिया तुहाडा रिस्पोंस आ और पहला विक्की बहादुर जी के तुहाडा धन्नवाद तुसीं पहला जिहड़ी गल मैं करनी सी उह समझाती आ संगत नूं सारिआं नूं अप्रैल दा महीना तों मैं गल स्टार्ट करूंगा ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਨੂੰ ਸਾਰੇ ਬਹੁਜਨ ਸਮਾਜ ਨੂੰ 85% ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬੇਵਕੂਫ ਬਣਾਇਆ ਆ ਕਿ ਅਪ੍ਰੈਲ ਫੂਲ ਦਾ ਮਹੀਨਾ ਆਏ 1 ਅਪ੍ਰੈਲ ਉਹ ਅਪ੍ਰੈਲ ਫੂਲ ਆ ਉਹ ਸਮਝੋ ਤੁਸੀਂ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਸਕੇ ਉਹ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਪ੍ਰੈਲ ਫੂਲ ਤੁਹਾਡਾ ਫੂਲ ਬਣਾਉਂਦੇ ਆ ਤੁਹਾਡੇ ਖਾਨੇ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਪਈ ਕਿਉਂਕਿ ਸਮਾਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਰੁੱਟੀਆਂ ਬਹੁਤ ਆ ਸਾਡੇ 'ਚ ਵੀ ਆ ਕਿ ਪੜ੍ਹਿਆ ਲਿਖਿਆ ਸਮਾਜ ਸਿਰਜਣਾ ਬਹੁਤ ਔਖੀ ਗੱਲ ਆ ਬਾਬਾ ਸਾਹਿਬ ਚਾਹੁੰਦੇ ਸੀ ਪੜ੍ਹਿਆ ਲਿਖਿਆ ਸਮਾਜ ਹੋਵੇ ਮੈਨੂੰ ਮੇਰੇ ਜਿਹੜੇ ਪੜ੍ਹੇ ਲਿਖੇ ਸਮਾਜ ਆ ਉਹਨੇ ਵੀ ਧੋਖਾ ਬਹੁਤ ਦਿੱਤਾ ਜਿਹੜਾ ਅਪ੍ਰੈਲ ਮਹੀਨਾ ਆ ਇਹਨੂੰ ਮੂਰਖਾਂ ਦਾ ਮਹੀਨਾ ਕਹਿ ਕੇ ਬਦਨਾਮ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਇਹ ਮੂਰਖਾਂ ਦਾ ਨਹੀਂ ਗਾ ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਰਹਿਬਰਾਂ ਦਾ ਮਹੀਨਾ ਆ ਅਪ੍ਰੈਲ ਮਹੀਨਾ ਅਪ੍ਰੈਲ ਮਹੀਨੇ ਬਹੁਜਨ ਸਮਾਜ ਲਈ ਬਹੁਤ ਮਹੱਤਵਪੂਰਨ ਮਹੀਨਾ ਆ 15 ਅਪ੍ਰੈਲ ਨੂੰ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਦਾ ਪੁਰਬ ਹੁੰਦਾ ਆ 15 ਅਪ੍ਰੈਲ ਨੂੰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਨਮਨ ਕਰਦੇ ਹਾਂ 11 ਅਪ੍ਰੈਲ ਮਹਾਤਮਾ ਜੋਤੀ ਰਾਏ ਫੂਲੇ ਦਾ ਵੀ ਹੁੰਦਾ ਜਨਮਦਿਨ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਬਹੁਤ ਸਮਾਜ ਨੂੰ ਦੇਣ ਆ ਉਹਦੀਆਂ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰੇ ਸਮਾਜ ਨੂੰ NRI ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ ਔਰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਵਧਾਈਆਂ ਉਦੋਂ ਬਾਅਦ 13 ਅਪ੍ਰੈਲ ਨੂੰ ਖਾਲਸਾ ਪੰਥ ਸਥਾਪਨਾ ਦਿਵਸ ਦੀਆਂ ਵੀ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਵਧਾਈਆਂ ਉਹ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੇ ਇੱਥੇ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਆ ਖਿਆਲ ਨਾਲ ਸੁਣਿਓ ਸਾਰੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਛਕਾਇਆ 5 ਬਾਟਾ ਇੱਕ ਬਾਟਾ ਲੈ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ 5 ਪਿਆਰੇ ਸਾਜੇ ਸੀ ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ 5 ਪਿਆਰੇ ਸਾਜੇ ਸੀ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਮਾਨਸ ਕੀ ਜਾਤ ਸਭ ਇੱਕੋ ਪਹਿਚਾਨਵ ਇਕੁਅਲ ਕਰਤਾ ਸਾਰੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਜਾਤ ਪਾਤ ਦਾ ਖਾਤਮਾ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਉਹ ਦਿਨ ਸੀ ਇਹ ਉਹ ਦਿਨ ਸੀਗੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਖੰਡੇ ਬਾਟੇ ਦਾ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਛਕਾ ਦਿੱਤਾ ਔਰ ਤੁਹਾਡੇ ਤਲਵਾਰਾਂ ਭਾਤੀਆਂ ਗਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨੀ ਤਾਂ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹੀ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਜੇ ਕੋਈ ਤੁਹਾਡੀ ਮਾਂ ਭੈਣ ਤੁਹਾਡੀ ਧੀ ਵੱਲ ਨੂੰ ਮਾੜੀ ਨਜ਼ਰ ਦੇ ਨਾਲ ਤੱਕੇ ਤੇ ਉਹਦਾ ਸਿਰ ਕਰਮ ਕਰ ਦੇਣਾ ਇਸ ਤਲਵਾਰ ਨਾਲ ਉਹ ਤਲਵਾਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤਾਂ ਪਹਿਨਾਈ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਔਰ ਅਸੀਂ ਉਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਅਰਥ ਆ ਇਹ ਲੋਕ ਮਨੁਵਾਦੀ ਗਲਤ ਲੈ ਕੇ ਤੁਰ ਪਏ ਜੇ ਕਿਸੇ ਨੇ ਕੋਈ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਸਵਾਲ ਕਰਨਾ ਹੋਵੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਜਦਾ ਮਰਜ਼ੀ ਕਰ ਸਕਦਾ ਆ ਮੈਂ ਸਟੇਜ ਤੋਂ ਥੱਲੇ ਉਤਰੂੰਗਾ ਜਾਂ ਫੇਸਬੁੱਕ ਮੇਰਾ ਨਾਂ ਆ ਓਰੀਜਨਲ ਲਿਆ ਕੋਈ ਡੁਪਲੀਕੇਟ ਆਈਡੀਆਂ ਨਹੀਂ ਵਰਤਦੇ ਇਹ ਉਹ ਮਹੀਨਾ ਸੀ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆ ਜਾਓ 14 ਅਪ੍ਰੈਲ ਆ ਜਾਓ ਬਈ 14 ਅਪ੍ਰੈਲ ਤਾਂ ਸਾਰੇ ਵਿਸ਼ਵ ਦੇ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਡੇ ਬਾਪ ਦਾ ਮਹੀਨਾ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਡਾਕਟਰ ਭੀਮ ਰਾਓ ਅੰਬੇਡਕਰ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਂ ਤੇ ਤਾੜੀਆਂ ਮਾਰ ਦਿਓ ਅੱਜ ਠੀਕ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਮਹੀਨਾ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀਗਾ ਮੈਂ ਸਲੋਗਨ ਤਾਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬੋਲਣੇ ਨਹੀਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਬੀਬੀਆਂ ਨੂੰ ਇਹ ਸਲੋਗਨ ਲਿਖੇ ਆ ਸਾਰੇ ਤੁਹਾਡੇ ਡਾਕਟਰ ਅੰਬੇਡਕਰ ਲਾਇਬ੍ਰੇਰੀ ਖੋਜੇ ਵਾਲੀ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਤੁਸੀਂ ਬਹੁਤ ਮਿਹਨਤ ਕੀਤੀ ਆ ਵਧਾਈ ਦੇ ਪਾਤਰ ਆ ਇਹ ਸਲੋਗਨ ਪੜ੍ਹ ਲੈਣਾ ਜੇ ਮੈਂ ਬੋਲਣ ਲੱਗਾ ਤੇ ਲੰਮਾ ਸਮਾਂ ਲੱਗ ਜਾਣਾ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਆਪਣੇ ਘਰਾਂ ਦੀਆਂ ਦੀਵਾਰਾਂ ਤੇ ਲਿਖ ਦਿਓ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਸਮਝਾ ਦਿਓ
की समझाना है कि तुसी इस भारत के मूल निवासी बनना, मूल निवासी साथियों तुसी इहदे हुक्मरान बनना है, इहदे मालक बनना है। ये अशोक सम्राट जी के समय सोने की चिड़िया सी और ये वापस तुसी दाखिल होना है आके, पर असी तो कभी बाबा साहब नूं देखिया ही नहीं। और बिक्की बहादुर की सारे अपील दलील वो सारिया दे गए गीतों के साडे बहुत पुराने साथी आ, बहुत वधिया मिशनरी कलाकार आ, होर भी साथी काफ़ी है। और उस तो बाद आ जाओ आप आने 14 अप्रैल तो बाद 21 अप्रैल में, तो 21 अप्रैल में ज्ञानी दित सिंह जी का जन्मदिन आ, उन्हां दी भी बधाइयां तुहाडे सारे समाज में। उस तो बाद 14 अप्रैल बहुजन समाज पार्टी की स्थापना दिवस भी आ गई। पे हुण तुसी मेरे नाल गल कर लो, मेरे नाल विचार कर लो पे ये मूर्खां दा महीना अप्रैल कितना हो गया बई। तुहानूं एग्जाम्पलां देतियां सारियां, सारा कुछ तुहानूं दस दिता आ। उस तो बाद मैं हुण तुहानूं दसदा हैगा आ, पहलां दुनिया दे विच सब तो पहलां चट्टागढ़ बुद्ध जी आए, उन्होंने कहा की कहा, वो कहिंदे अपने दीपक आप बनो, किसी दे सुने ते कोई यकीन नहीं करना, परखो, परखो की बुद्धि, परखो ते अपनाओ। उस तो बाद श्री गुरु रविदास जी और कबीर जी आए और बाकी होर सारे गुरु आए, उदू बाद सतगुरु रविदास जी महाराज आए आ। उन्होंने आही गल की सी, अविद्या हित कीन विवेक दीन मलीन, उन्होंने पढ़ने नूं कहा सी विद्या तो बगैर बंदे दी स्टडी तो बगैर बुद्धि भ्रष्ट हो जाती है। असी क्यों तुहाडे लाइब्रेरी लई सारे पंजाब दे विच किताबां पढ़ते फिरते हाँ, असी साडी टीम NRI साथी होर कंट्रियां दे और साडी न्यूजीलैंड दी टीम ये फ्री सेवा करती है। किसी नूं पंजाब दे विच भी किताबां चाहीदियां आ, असी उन्हां नूं किताबां बाई पोस्ट पलावांगे। कड़ा साहब किधर है? हाँ, कड़ा साहब का मैं फोन आया, कहिंदे के भाजी गल एक बेनती आ। मैं क्या बेनती करने की लोड़ नहीं, मैनू तुसी काम दसो। कहिंदे असी लाइब्रेरी खोली है, साढ़े को किताबां की कमी आ। मैं क्या जिन्नियां चाहीदियां दस दिओ, मैनू अपना एड्रैस भेज दिओ। एड्रैस जदों भेजोगे तो किताबां तुहाडे हफ्ता क लगना आउण नूं, क्योंकि किताबां उधरों बरनाले तो आउंदियां आ। तो मैं उन्होंने फोन करके इन्हों का एड्रैस फोन दिता, उन्होंने किताबा मेरे ख्याल 5 मिनट आ गई। तुहाडे पिंड नूं असी किताबा जिहड़ियां लाइब्रेरी बच्चों नूं तुहानूं दित्तियां, पढ़ो, जुड़ो, संघर्ष करो तां कि वह किताबा पढ़ के तुसी बंब बन जाओ, आइटम बंब बन जाओ, लैस हो जाओ पढ़ाई दे नाल, फिर बुद्धि कम करनी आ। उदू बाद गुरु नानक देव जी आए, गुरु गोबिंद सिंह जी की मैं गल दस दी आ, फैलो विद्या चानण होए की, वो कहिंदे पढ़ लो, पढ़न दे नाल ही चानण होना आ, दिमाग चलना आ, ओदा नहीं तां फिर पट्ठे जां खोरी खोतनी पैणी आ। बिक्की साहब जिहड़ा जाना नहीं मैं पट्ठिया नूं सोण सहजल दा, हां जी, ते मैं तां पढ़ाई करनी माए नहीं माए, मैं वो करनी जिहड़ी कीती आ पढ़ाई बाबा साहब ने। सोण सहजल जी मेरे सानू साहब आ। उदू बाद महात्मा ज्योति राय फूले जी आए, वह कहते विद्या बिना मत गई, कमाल असी समझे ही नहीं। वह कहते विद्या बिना मत गई, मत की मत जी इतने ब्रेन दे विच आ, दिमाग विद्या तो बगैर दिमाग नहीं चलना। वो भरावो बेनती है अपने बच्चों नूं पढ़ाओ, लाइब्रेरियां जिते भी खोलनियां कुछ भी करना आ, असी किताबां दिंदे आ, तुहाडी हैल्प असी करदे आ, तुसी मोहरे कम करन वाले तां होवो। उस तो बाद माता सुवित्री बाई फूले आ गए, लै वे बीबीओ, वो भारत की पहली अध्यापका सी साडी माता सुवित्री बाई फूले जी। उन्होंने जो अधिकार लैके दिते पढ़ाई दे, तुहानूं तां भुलना नहीं चाहीदा सारिआं नूं। बाकी बाबा साहब आ गए बाद, बाबा साहब से अज आप गुण गाने, बाबा साहब ने की किया, बाबा साहब ने भी यही गल की पढ़ाई की कि जाओ अपन घर दिया दीवारों से अंदर जाके लिख लो, जो दरवाजा वढ़ते हैं नाल ही लिख लो, जो तुम बाहर निकलना तो भी वह पढ़ के जाओ, जो अंदर आना तो भी बच्चे पढ़ने चाहिए आ, क्योंकि वो ते बच्चों पढ़ा आ। जड़िया कौम जौम गुलाम होंदिया आ, पढ़ाई नहीं कर दया जिहड़ियां कौमां ओह तरक्की नहीं कदी कर सकदियां, इस करके बच्चों नूं पढ़ाउणा ही पऊगा, यही यही तरीका आ, होर कोई तरीका नहीं, जो मर्जी कर लो तुसीं। उस तो बाद
मानस की जात साहब इको पहचान वो गल आप सारे हमेशा करते हैं। हुण गुरबाणी वाल आ जाने माड़ा जिहा गुरबाणी वाल भी आ जाने। बुद्ध जी कहते बलिहारी कुदरत सुनया होया भाई करते होंगे पाठ जदों वह कहते बलिहारी कुदरत वसिया तेरा अंत ना जाना लखिया। जिन्हों तुसी रब कहने रब रब करते हैं असी उन्हों नेचर और कुदरत का नाम दिने कुदरत हैगी। दूसरा गुरबाणी दे विच लिखिया एक होर आउंदा हुंदा भाइयां दा जदों अरदास करदे आ वह कहंदे आ अपने हथी अपने कारज आप सवारीए अपने हथी अपने आप कारज सवारीए। बई वह क्यों ते बुद्ध जी ने तो यह पहला ही पता नहीं 5000 साल पहला ही कहता सी ओ अपने हथी आप कार सवारीए मीन अपने दीपक आप बनो। जिन्हें भी रैवरां दी विचारधारा सी उन्होंने डॉक्टर भीम राव अंबेडकर जी ने तुहानू एक भारत का संविधान लिख के दिता। संविधान लिख के उहदे विच उहनू कन्वर्ट कर दिता संविधान दे विच जिन्नी बाणी सी गुरु ग्रंथ साहिब दी पता नहीं सानू समझ क्यों नहीं आउंदी ओह सेम ही हैगे आ जिहड़े संविधान विरोधी आ। अज ताकतां लगियां होईयां संविधान खत्म नूं उहनां नाल विरोध करो ते ख्याल नाल रहो। दूसरा हुण मैं खत्म करन लगा जी मैं संसार दे विच सारे विश्व दे विच करोना आया। करोना तो तुसीं सारयां ने सिख्या कुछ साथी भैणां बीबी बच्चे सारे विश्व दे साडे तो विछड़ गए उन्हां नूं भी अज याद करदे आं आपां इत्थे। जे असीं बाहर गए हाँ तो यह सारी कृपा आ बाबा साहब डॉक्टर भीम राव अंबेडकर की कृपा आ। जे बाहर गए हाँ तो जहाजे चढ़ के गए हाँ तो पिकी ये तुहानूं गीत भी अगले सुनाउणगे। बुद्ध बाणी आ जिहड़ी ओह बुद्ध जी कहिंदे आ कि मेरी पूजा ना करियो ओ भाई मेरी पूजा नहीं करनी ना मेरे कोई उम्मीद रखनी आ कहिंदे ते मैं कोई चमत्कार नहीं करना। जिहड़े बाबे चमत्कार करी फिरदे आ पहाड़ां वाले ओह कहिंदे मैं चमत्कार नहीं कोई करना हैगा क्योंकि दुखां नूं सुणो गल ख्याल नाल दुखां नूं अपने दुखां नूं मैं खुद पैरा कीता आ ते उन्हूं मैं खुद ही खत्म करना आ। कोई शक्ति कोई गैवी शक्ति कोई भी उन्हूं खत्म नहीं कर सकती। इस करके ये बुद्ध जी पहले ही कह गए सी और उन्हूं सारा कन्वर्ट संविधान दे विच बाबा साहब ने पूरा निचोड़ कट के लिख दिता आ और सारी दुनिया मानती है। बाहरले मुल्कां दे विच यूएसए दे विच इंग्लैंड दे विच जिथे स्टडी हुंदी आ बच्चे यूनिवर्सिटी पढ़ते आ बाबा साहब का उत्थे स्टैचू लाया गया आ। जदों जदों बच्चे अंदर जांदे आ उत्थे कल्ले तुसीं इंडिया दे नहीं गे सारे विश्व दे बच्चे आ। जदों तुसीं अंदर जांदे आ पहलां बाबा साहब नूं नमस्कार करके फिर स्टडी स्टार्ट करदे आ ते असीं की करदे आ असीं पहलां गुरुद्वारे दे विच लड्डूआं दा डब्बा चढ़ाउंदे आ उदों बाद कहिंदे आ बच्चा पास हो जावे। ओह बच्चा पास कितना होगा उहने तां पढ़ाई नहीं कीती उहनूं नंबर चाहीदे आ 100 तों 70% चाहीदे फिर ही पास होगा। ओह अरदासां नाल पास थोड़ी होना आ जां भोग पाठां नाल पास थोड़ी होना बच्चा। उस तो बाद उन्होंने कहा मैं तुहानूं एक रास्ता दस चलना आ। बुद्ध जी ने कहा वह रास्ते ते चलना नहीं चलना किहदी मर्जी आ तुहाडी अपनी मर्जी आ मैं कुछ नहीं कर सकता मैं तो एक रास्ता दस्सिया आ। वह कहिंदे इह संसार नूं चलाउण वाला ना कोई नहीं है ना कोई बनाउण वाला आ संसार नूं ना कोई ईश्वर आ ना कोई आत्मा आ। जिसनूं लोग आत्मा समझते हैं वह चेतना का प्रवाह आ। यह प्रवाह कभी भी रुक सकता आ कभी भी रुक सकता आ। बाकी पाठ पूजा करन दे नाल ना कोई शुभ हुंदा आ ते ना कोई अशुभ हुंदा आ। ये पूरा टोटली रॉन्ग है। उन्होंने पहला दसता कि ना कोई तुहाडे पाप तो होने आ स्टडी। हुण मैं फिर आना उत्थे ही बच्चा तुसीं अपने पिंडां दे विच जिन्हां ने भी साथी बाहरों भी आए होर भी मेरी लाइव NRI भी सुन रहे साडे भरा धन्नवाद जिहड़े सपोर्ट करदे मेरे नाल रहिंदे। और हुण की करना आ अपने अपने पिंडां दे विच लाइब्रेरियां बच्चों नूं खोल के दिओ। ते कल मैं भरों मजारे गया सी मैनूं बुलाया सी नवीं लाइब्रेरी खोली आ मैं उत्थे भी सपोर्ट करके आया किताबां भी और पैसे भी मैं होर चाहिए मैं भिजवा ना। ਉਹ ਕੱਲੇ ਹੀ ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਦੁਕਾਨਾਂ ਸੀ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਪੈਸੇ ਬਹੁਤ ਆ ਮੈਨੂੰ ਕਿਰਾਇਆ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦਾ ਨਾਲ ਇੱਕ ਡਾਕਟਰ ਦੀ ਦੁਕਾਨ ਆ ਕਹਿੰਦਾ ਭਾਜੀ ਆ ਵੀ ਨਾਲ ਰਲਾ ਦੇਣੀਆਂ ਮੇਰੀਆਂ ਆਪਣੀਆਂ ਦੁਕਾਨਾਂ ਮੈਨੂੰ ਲੋੜ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਇੱਦਾਂ ਦੇ ਬੰਦੇ ਹੈਗੇ ਆ
दूसरी गल मैं गल करता सी अपने बच्चों पढ़ा आ पढ़ा के उन्होंने अपने दीपका बनो अपने पैरों पर खड़े करना है खड़े करके जो ये पढ़ गए ये डॉक्टर इंजीनियर जज लग गए फिर ये अपने बच्चे जेड़े आ फिर की कर गए जेड़े डॉक्टर आ फिर बाद डॉक्टर बन के वह कोरोना का इलाज लगन गए कोरोना का इलाज जेड़ा आ वो प्रसाद चढ़ा के नहीं होना इन्ने क मेरे विचार सी बाकी इस पिंड के जेड़े साथी है एक मिनट जी पहला तो सब तो साढ़े बहुत पुराने साथी है इतने अपने मीडिया का धन्यवाद है बलविंदर दौक जी साढ़े बहुत सालों के पुराने साथी आ जिते भी कि प्रोग्राम होंगे मोहरे मिल पेंगे जो भी असं आने इंडिया उस बाद धर्मपाल पैंथर जी तुहाडा बहुत धन्यवाद है अज साडे नाल ही सी दूसरे प्रोग्राम दे विच वी ते उस तो बाद अपने जिहड़े आ भाई साहब जसविंदर कड्डा जी तुहाडी जिहड़ी जिन्नी यूनिट हैगी आ डॉक्टर बी फेयर डॉक्टर बी आर अंबेडकर वेलफेयर सोसायटी पिंड खोजेवाल तुहाडा मैं सारी कमेटी का और तुहाडे सारे साथी आइए भैणों का भरावों का बहुत बहुत धन्यवाद तुसीं मैनूं पिंड दे विच सद्या और मैं इत्थे तुहाडे नाल विचारां कीतियां मैनूं बहुत अच्छा लगा पंडाल भरिया आ ते मैं आस करदा कि तुसीं मेरे जिहड़ियां बातां गल्लां कीतियां मैं अपने कोलों कोई नहीं कीतियां वो सिर्फ रहिबरां दीआं विचारधारा सी कि रहिबरां दी विचारधारा दे उत्ते ਤੁਸੀਂ ਚੱਲੋਗੇ ਅਤੇ ਇੰਨੇ ਕਿ ਮੇਰੇ ਵਿਚਾਰ ਸੀ ਜਿਹੜੇ ਬਾਹਰੋਂ ਵੀ ਸਾਥੀ ਇੱਥੋਂ ਵੀ ਆਏ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਥੈਂਕ ਯੂ ਵੈਰੀ ਮੱਚ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਸਮਾਂ ਜ਼ਰੂਰ ਲੈ ਗਿਆ ਪਰ ਮੇਰੇ ਦਿਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਸੀ ਮੈਂ ਰੱਖਣੀ ਚਾਹੁੰਦਾ ਸੀ ਧੰਨਵਾਦ ਜੈ ਭੀਮ ਜੈ ਭੀਮ ਥੈਂਕ ਯੂ ਵੈਰੀ ਮੱਚ ਜੀ ਕੱਡਾ ਸਾਹਿਬ ਤੁਹਾਡੀ ਉਹ ਵਿੱਕੀ ਬਹਾਦਰ ਜੀ ਜੀ ਸੋਰੀ ਜੀ ਵਿੱਕੀ ਬਹਾਦਰ ਕੇ ਸਾਡੇ ਬਹੁਤ ਪੁਰਾਣੇ ਸਾਥੀ ਆ ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਅਸੀਂ ਕਾਫੀ ਸ਼ੋਕਾ ਐਂਟਰਟੇਨਰਸ ਵੱਲੋਂ ਗੀਤ ਵੀ ਕੀਤੇ ਹੈਗੇ ਆ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਰਾਜਵੀਰ ਗੰਗੜ ਜੀ ਸਾਡੇ ਮਨੀ ਚੌਹਾਨ ਜੀ ਰਾਜਵੀਰ ਗੰਗੜ ਜੀ USA ਤੋਂ ਮੈਂ ਨਿਊਜ਼ੀਲੈਂਡ ਤੋਂ ਸ਼ੋਕਾ ਐਂਟਰਟੇਨਰਸ ਇੱਥੇ ਜਟਿਆਲੇ ਆ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਗੀਤ ਸਾਡੇ ਗਾਏ ਸੀ ਪਹਿਲਾਂ ਅਤੇ ਹੁਣ ਵੀ ਗਾਉਂਦੇ ਆ ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਵੀ ਧੰਨਵਾਦ ਆ ਸਾਡੇ ਪੁਰਾਣੇ ਸਾਥੀ ਆ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਮਿਸ਼ਰੀ ਸਿੰਗਰ ਆ ਜਿਹੜੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਇੱਦਾਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਇਹ ਗਾ ਕੇ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਗਾ ਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਐਕਸਪਲੇਨ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਆ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਈਜ਼ੀ ਸਮਝ ਜਾਓਗੇ ਥੈਂਕ ਯੂ ਵਿੱਕੀ ਜੀ ਥੈਂਕ ਯੂ ਵਿੱਕੀ ਦੇ ਨਾਮ ਤੇ ਤਾੜੀਆਂ ਇੱਕ ਵਾਰ